केंद्र सरकार ने खांसी की दवाइयों यानी कि कफ सिरप की बिक्री को लेकर बड़ा बदलाव किया है। अब कोई भी सिरप बिना डॉक्टर की पर्ची के बिना नहीं मिल सकेगी। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने 9 जून 2026 को नोटिफिकेशन जारी कर बताया कि औषधि नियम 1945 में संशोधन किया गया है। नए नियमों के तहत खांसी, सर्दी और बुखार से जुड़ी सभी सिरप खरीदने के लिए डॉक्टर की लिखित पर्ची अनिवार्य होगी। पहले कुछ छोटे इलाकों में इन दवाओं की बिक्री पर छूट थी, लेकिन अब ये व्यवस्था पूरी तरह खत्म कर दी गई है। अब केवल लाइसेंस प्राप्त मेडिकल स्टोर या फार्मेसी ही इन दवाओं की बिक्री कर सकेंगे। सरकार का कहना है कि ये कदम दवाओं की गलत इस्तेमाल को रोकने और जन स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने के लिए उठाया गया है। मंत्रालय ने कंपनियों और दवा विक्रेताओं को नियमों का सख्ती से पालन करने के लिए निर्देश दिए हैं, ताकि दवाओं की बिक्री पर बेहतर निगरानी रखी जा सके।